रहीम डियर फ्रेंड्स जैसा कि आप जानते हैं हम उर्दू का टॉपिक पढ़ रहे हैं का दुरुस्त इस्तेमाल फ्रेंड्स अगर आपने हमारा इस टॉपिक का पहला वीडियो नहीं देखा तो एक दफा वो देखें ताकि आपको इस टॉपिक के बारे में मजीद मालूम मिल सकें और आप इसको सही तरह समझ पाए ये हमारा इसी टॉपिक का आज तीसरा और आखिरी वीडियो है आज के इस वीडियो में हम छी और सात हरफी अलफाज देखेंगे जो अलिफ से शुरू होते हैं और उनमें एराब का इस्तेमाल कैसे किया जाता है पहले हम देखते हैं अलिफ से शुरू होने वाले छह हरफी अल्फाज ऐसे अल्फाज जो छह हरूफ पे मुश्तमिल हैं और अलिफ से शुरू होते हैं पहले हरफ के नीचे जेर दूसरे हरफ के ऊपर जजम तीसरे के नीचे जेर चौथे के ऊपर ज़बर, ये हमारा रूल होगा छह हरफी अल्फाजअ अलफ शुरू होने वाले हों तो इसी लिहाज से ही एराब आने हैं हर लफज में पहले के नीचे जेर दूसरे के ऊपर जजम इख तीसरे के नीचे जेर चौथे के ऊपर जबर इख तिलाफ इश इम्तहान इसी रूल के हिसाब से अब आगे हम पढ़ेंगे जेर पढ़ेंगे आइन के ऊपर जजम तेर के नीचे जेर मीम के ऊपर इनकीब एहतिस इरफा इन फ्याल वगैरह छह हरफी अल्फाज हैं अब हम देखते हैं सात हरफी अलफाज सात हरूफ पे मुश्तमिल हैं और वो अलिफ और सीन से शुरू होते होंफ और सीन से शुरू होने वाले सात हरीफी अलफाज में अलिफ के नीचे जेर दूसरे हरफ के ऊपर जबर होगी जजम होगी हो अलिफ के नीचे जेर दूसरा हरफ जो सीन का होगा उसके ऊपर जजम तीसरे हरफ के नीचे जेर और चौथे के ऊपर भी जज्म इस्तिकबाल इसमाल इसकाक इस, इस काम ये अल्फाज हमने पढ़े हैं सात अफी अल्फाज हैं अब हम कुछ मसीद अल्फाज देखते हैं पहले तो आपने एक बात याद रखनी है ऐसे अलफाज जो जमा में इस्तेमाल होते हैं और वो अलीफ से शुरू होते हैं तो ऐसे नब्बे फीसदलफाज में अलीफ के ऊपर हम जबर पढ़ते हैं दोबारा में लाइन रिपीट करता हूँ अलीफ से शुरू होने वाले ऐसे अलफाजों अली से शुरू होने लफाज लफाजमा हो, उनमें अस्सी फीसद नब्बे फीसद लफाज ऐसे होते हैं जिसमें अलीफ के ऊपर जबर होती है जैसे मैं बोलता हूँ कौम की जमा होती है अकवाम अकवाम चूंकि कौम की जमा है तो अकवाम में अलीफ के ऊपर जबर होगी लेकिन नीचे चांद लफाज अब ऐसे हम पढ़ रहे हैं, जो की जमा नहीं है चूंकि वो जमा नहीं है लिहाजा वहाँ पे हम अलीफ के ऊपर जबर नहीं बल्कि जहर पढ़ेंगे दर्ज अल्फाज चूंकि जमा नहीं हैं, लिहाजा यहाँ जबर की बजाय जेर पड़ी जाएगी अल्फाज कौन से हैं इखलास इबलाग इजलास इखराज इदबार, इकबाल यहाँ पे हम इसको अदबार ब दफा अजलास पढ़ रहे होते हैं जो कि दुरुस्त नहीं है इदराक इरसाल इरशाद इसराक अराब इफरात ये हम अफराजार होते हैं अफरातार जो कि दुरुस्त नहीं है इफरातर पढ़ेंगे इसे ये हम दोबारा एक दफा रिवाइज करते हैं हमने क्या पढ़ा है कि ये अल्फाज जो हैं ये चूंकि जमा नहीं है अखराज किसी भी लफज का जमा वाला ये वर्ड नहीं है तो लहाजा हमने यहाँ पे अलिफ के ऊपर जबर नहीं बल्कि जेर पढ़नी है अगर ये लफज किसी का जमा होता तो फिर हमने अलिफ के ऊपर ज़बर पढ़नी थी मजीद अल्फाज देखते हैं इफ्तार इकदाम इल्हाम इमदाद इन आम वगैरह डियर फ्रेंड्स आपको ये वीडियो कैसा लगा आप अपनी राय से जरूर नवाजें और हमारे इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन पर भी क्लिक करें ताकि आपको नए वीडियोज के नोटिफिकेशन मिलते रहें